दोस्तों अभी हमारा स्टैंड रेडी हो चुका है और हम लोग ने कैसे दिमाग लगा डाला। तो दोस्तों काम में बिजी था थोड़ा, ये शॉट दिखाया ना हम लोग ने, और आप इधर देख सकते हो बहुत बढ़िया कर दिया है हमारे। ये दोस्तों ये फिट होगा इधर से, जैसा हम लोग ने टेक्नोलॉजी के इसमें नट लगाया है छोटा सा, और ये देख सकते हो ये दोस्तों बाहर में निकल जाएगा, ये भी बाहर निकल जाएगा इधर से खोल देंगे तो। ऐसा दोस्तों आप भी वीडियो का स्टैंड बनाना हो तो हम लोग को कांटेक्ट कीजिए, आसपास में हम लोग दोस्तों बात करके कर देंगे। देख सकते हो दोस्तों स्टैंड हमारा रेडी।